गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। अगर आपको प्रॉब्लम आ रही है रासायनिक अभिक्रियाओं को समझने में या रासायनिक समीकरणों को संतुलित करने में, तो आज हम सिखाएंगे आपको क्लास 10th का फर्स्ट चैप्टर रासायनिक समीकरण व रासायनिक अभिक्रियाएं। रासायनिक अभिक्रियाएं क्या होती हैं और रासायनिक समीकरण क्या होते हैं, आज आपके विकास सर आपको बताएंगे और उनके कैसे संतुलित किया जाता है आज हम आपको यहाँ पे सिखाएंगे। तो लेट्स सी द रासायनिक अभिक्रियाएं व रासायनिक समीकरण। नाउ स्टूडेंट्स, चलते हैं रासायनिक समीकरणों की तरफ, जो कि आपके क्लास 10th का पहला चैप्टर है, रासायनिक समीकरण व रासायनिक अभिक्रियाएं। तो रासायनिक समीकरण क्या होता है पहले हम उसके बारे में पढ़ेंगे, फिर रासायनिक अभिक्रियाएं क्या होती हैं उसके बारे में हम पढ़ेंगे। तो पहले लेते हैं रासायनिक समीकरण। रासायनिक समीकरण आप लोगों ने रासायनिक अभिक्रियाओं के बारे में सुना होगा। तो रासायनिक अभिक्रियाओं का तत्वों व प्रतीकों में निरूपण रासायनिक समीकरण कहलाता है। रासायनिक अभिक्रियाओं का तत्वों व प्रतीकों में निरूपण रासायनिक समीकरण कहलाता है। जैसे मैग्नीशियम की अभिक्रिया ऑक्सीजन से करते हैं, यानी मैग्नीशियम रिबन को वायु में दहन किया जाता है तो मैग्नीशियम ऑक्साइड बनता है। मैग्नीशियम ऑक्साइड एक श्वेत रंग का चूर्ण होता है। अब रासायनिक समीकरण में कौन कौन भाग लेते हैं, पहले रासायनिक समीकरण को कैसे हम प्रतिनिरूपित करते हैं, कैसे उन्हें सीखते हैं। पहले अभिकारक और फिर उत्पाद। अभिकारक जो होते हैं वो रासायनिक समीकरण में लेफ्ट हैंड साइड में लिखे जाते हैं, जिन्हें हम LHS कहते हैं, और उत्पाद जो बनते हैं वो RHS में लिखे जाते हैं। पहले अभिकारकों के बारे में पढ़ना पड़ेगा। तो पहले अभिकारक। पहले पता चलना चाहिए कि अभिकारक होते क्या हैं। वे पदार्थ जो किसी रासायनिक अभिक्रिया में परस्पर अभिक्रिया करते हैं, अभिकारक कहलाते हैं। इन्हें समीकरण में योग यानी प्लस के चिन्ह के साथ LHS में लिखा जाता है। तो ये होते हैं अभिकारक, जो किसी अभिक्रिया में परस्पर अभिक्रिया करते हैं और उनके योग के और परस्पर अभिक्रिया करने के बाद में आपको उत्पाद की प्राप्ति होती है, जिसे हम कहाँ लिखते हैं, RHS साइड में।